KTM Duke 390 वर्सेस Aprilia 210 457 दोनों ही 400 सीसी कैटेगरी में नेकेड स्पोर्ट बाइक में अंदर आते हैं एंड दोनों ही बाइक में काफी सारे सिमिलरिटीज भी है, काफी सारे डिफरेंसेस भी है। सिमिलरिटीज की बात करें तो प्रीमियमनेस में दोनों ही बाइक में कोई कमी नहीं है एंड फीचर्स लाइक ट्रैक्शन कंट्रोल, क्विक शिफ्टर, ABS, ये सारी चीजें आप लोगों को दोनों ही बाइक में मिल जाते हैं। बट ड्यूक 390 में एक एक्स्ट्रा एड ऑन है जो है क्रूज कंट्रोल। अभी ये डील ब्रेकर हो सकता है आप लोगों के लिए, बट अगर आप लोगों को ज्यादा परफॉर्मेंस चाहिए तो फिर एप्रिलिया में आप लोगों को थोड़ा सा ज्यादा परफॉर्मेंस एंड टॉप स्पीड मिल जाता है। बट सबसे बड़ा जो ड्रॉबैक है एप्रिलिया का वो है सर्विस नेटवर्क। अभी ड्यूक 390 का सर्विस नेटवर्क यानी KTM का सर्विस नेटवर्क काफी ज्यादा वाइड है कम्पेयर टू एप्रिलिया। अभी एप्रिलिया ग्रो कर रहा है, धीरे धीरे सर्विस नेटवर्क को अपना वाइड बना रहा है। सो अगर आप लोगों को पीस ऑफ माइंड चाहिए सर्विस के मामले में तो फिर गो विद ड्यूक 390, और अगर आपके एरिया में एप्रिलिया का सर्विस सेंटर है तो फिर आप लोग एप्रिलिया के भी जा सकते हो। और अगर आप लोगों का कोई सजेशन है तो वो कमेंट्स में डाल सकते हो एंड ऐसी वीडियो देखने के लिए लाइक एंड सब्सक्राइब।